बची हुई रोटी किसी को भी पसंद नहीं आती और इसीलिए आज मैं आपके लिए बची हुई रोटी से एक ऐसे ज़बरदस्त नाश्ते की रेसिपी लेकर आया हूँ जिसे अगर आपने एक बार बना लिया ना तो आपके घर वाले उस नाश्ते के ऊपर टूट पड़ेंगे। तो यहाँ पर इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें चाहिए 2 से 3 बची हुई रोटियाँ। रात की बची हुई कुछ रोटियाँ यहाँ पर पड़ी थी, उन्हीं का मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप चाहो तो ताज़ी ताज़ी रोटी बनाकर भी ये नाश्ता आसानी से बना सकते हो। तो पहले हमें यहाँ पर क्या करना है कि हमें इस रोटी में से ऐसी स्ट्राइप्स कट करनी है। तो एक पिज़्ज़ा कटर या फिर एक चाकू की सहायता से आप इन स्ट्राइप्स को ऐसे कट करते जाइए। याद रखें कि ये जो स्ट्राइप्स आप कट कर रहे हो इनको बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला मत रखिएगा। ये जो साइज़ मैं कट कर रहा हूँ ना, ये एकदम ही परफेक्ट रहेगी। अब हम इसको इकट्ठा कर लेते हैं और उसको बीच में से भी हम कट करेंगे। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो कि रोटी में से ये स्ट्राइप्स बनकर रेडी हो चुकी है। तो अब हमें इनको फ्राई करना है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा तेल लिया हुआ है और तेल जब मीडियम गर्म हो जाए तब आपको यहाँ पर इसमें ये रोटी की स्ट्राइप्स डालनी है और इनको आपको मीडियम या स्लो फ्लेम पर तब तक फ्राई करना है जब तक ये ब्राउन और क्रिस्पी नहीं हो जाती। इस रोटी को क्रिस्पी होने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी, मुश्किल से 2-3 मिनट में तो ये आसानी से फ्राई हो जाती है। तो सुबह सुबह जब आपके पास टाइम कम होना तब आप इस नाश्ते को बड़े ही फटाफट से और आसानी से बनाकर खा सकते हो। चलिए यहाँ पर ये जो रोटी है ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम यहाँ पर एक कढ़ाई में या फिर एक वॉक में लगभग 2 टेबलस्पून तेल लेंगे और इस तेल को हमें अच्छी तरीके से गर्म होने देना है। तेल जब गर्म हो जाए तब आपको यहाँ पर इसमें डालना है 2 से 3 बारीक कट किया लहसुन यानी कि गार्लिक। फिर मैंने यहाँ पर आधा इंच जिंजर यानी कि अदरक का टुकड़ा लिया हुआ था जिसको मैंने एकदम ही बारीक बारीक चॉप कर लिया था। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे 2 से 3 बारीक कट की ग्रीन चिलीज यानी कि हरे मिर्च। आपको कितना तीखा खाना पसंद है उस अनुसार आप यहाँ पर ग्रीन चिलीज की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब हमें यहाँ पर इन सभी को हाई फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए सौते करना है। इस रेसिपी में जो अदरक और लहसुन का टेस्ट है ना वो वाकई में बहुत ही बढ़िया लगता है। जब ये अच्छे से सौते हो जाए तब हम इसमें कुछ वेजिटेबल्स ऐड करेंगे। तो आपके पास जो भी वेजिटेबल अवेलेबल हो आप यहाँ पर उसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पर एक शिमला मिर्च, एक प्याज, पत्ता गोभी और एक गाजर का इस्तेमाल किया हुआ है और इन सभी को मैंने लंबा लंबा कट कर लिया था। आपके पास अगर यहाँ पर फ्रेंच बीन्स हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर जो स्प्रिंग ओनियंस आते हैं वो भी आप यहाँ पर इसमें डाल सकते हो। अब हमें इन वेजिटेबल्स को हाई फ्लेम पर लगभग 1 या 2 मिनट के लिए ही पकाना है। इससे ज़्यादा इनको मत पकाइएगा वरना ये एकदम ही सॉफ्ट हो जाएंगे और फिर इन्हें खाने में उतना मज़ा नहीं आएगा। ये वेजिटेबल्स हल्के से कच्चे रहेंगे ना तो जब आप इसको खाओगे तो ये खाने में काफ़ी क्रंची और टेस्टी लगेंगे। यहाँ पर मैंने इन वेजिटेबल्स को हाई फ्लेम पर लगभग 1 मिनट के लिए सौते कर लिया है। तो अब हम इसमें सॉसेस ऐड करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून शेजवान सॉस। अगर आपको ये देखना है कि घर पर शेजवान सॉस कैसे बनता है तो मैंने उसका वीडियो बनाया हुआ है और उसके वीडियो के लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। फिर हम इसमें ऐड करेंगे आधा टेबलस्पून रेड चिली सॉस। अगर आप कम तीखा खाना पसंद करते हो तो रेड चिली सॉस थोड़ा सा कम इस्तेमाल करें। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून सोया सॉस। इससे ज़्यादा सोया सॉस यहाँ पर मत डालिएगा वरना फिर इसका जो टेस्ट है ना ये बहुत ही खट्टा और कड़वा हो जाएगा। और सबसे आखिर में हमें यहाँ पर इसमें डालना है थोड़ा सा नमक। याद रखें कि हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा नमक का इस्तेमाल नहीं करना है क्योंकि जो रोटी हमने बनाई हुई थी उसमें भी नमक होता है और ये जो सॉसेस हमने डाले हुए हैं इसमें उसमें भी नमक होता है। तो नमक का इस्तेमाल यहाँ पर एकदम ही कम करें। और फिर इसको मैं थोड़ा सा और तीखा बनाने के लिए यहाँ पर लगभग 1/4 टीस्पून काले मिर्च का पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर डाल रहा हूँ। बस फिर हमें यहाँ पर इन सभी सॉसेस को और वेजिटेबल्स को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये वेजिटेबल्स सौते हो जाए ना तब आपको यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देना है और गैस की फ्लेम को बंद करने के बाद आपको यहाँ पर इसमें जो फ्राई की हुई रोटी हमने बनाई हुई थी वो डालनी है। और बस फिर हम इन सभी को एक बार फटाफट से मिक्स करना है और इसको हम सर्व कर लेंगे। तो लीजिए यहाँ पर हमारी ये बची हुई रोटी में से बहुत ही बढ़िया सी चाइनीज़ भेल बनकर रेडी हो चुकी है। तो आपको ये बची हुई रोटी की रेसिपी कैसी लगी इसके बारे में मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताना और अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर भी कर लेना।